तो राकेश भैया 500 रुपया लेकर आए थे और मटन कल हम खाए थे, काफ़ी बढ़िया था। आज घर ले जाना है, कितना होगा इसमें? 490 में दे देंगे 7 पीस। तो दे दीजिएगा भैया। जो पीस कहिएगा वो दे देंगे। सीना हुआ, ये सीना हुआ, सीना नली कलेजी ये सब दे दीजिएगा। ये फटी वाला है, हाँ। 2 पीस हो गया। तो कितना पीस जाएगा भैया इसमें? 7 पीस जाएगा। ये 3 पीस हो गया, ये 4 पीस हो गया। ये कौन जाएगा भैया? ये गुद्दा वाला है, ये गुद्दा वाला। 5 पीस हो गया। ये कलेजी दे दीजिए भैया। एक कलेजी आ गया, 6 पीस हो गया। और ये करेली पीस जो सब लोग का डिमांड रहता है, करेली दे दीजिए। देखिए ये देखिए, ये तो हर एक किसी का फेवरेट होता है ना। ये 7 पीस आपका हो गया 490 रुपये। अच्छा भैया, इसको खाने के लिए कहाँ आना पड़ेगा? न्यू सचिवालय, इको पार्क गेट नंबर 1, केवी साय जी के प्रतिमा के सामने पटना आना।